हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टैग बॉन्गेस। अगर आप भी यूज़ करते हैं वीवो Y31 प्रो का फ़ोन तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइनली इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपके फ़ोन में कोई भी वॉल्यूम प्रॉब्लम है तो वॉल्यूम प्रॉब्लम को कैसे सही करना है, कैसे सॉल्व करना है। चलिए आपको दिखाते हैं 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहला काम फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। सबसे ऊपर सर्च बार मिलेगा जहाँ पे आप कुछ भी सर्च कर सकते हो। आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे क्लिक करना है। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सर्च करना मोनो, MONO, मोनो लिख के सर्च करिएगा। मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन मिल जाएगा। तीसरे नंबर पे मोनो ऑडियो, आप मोनो ऑडियो पे क्लिक करिएगा। मोनो ऑडियो के ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा। इसके बाद जो ये ऑडियो बैलेंस है इसको लेफ्ट साइड करिए, राइट साइड करिए या सेंटर में। आप कोई म्यूजिक चला के चेक कर लीजिए कहाँ पे आपको बेटर साउंड, बढ़िया साउंड मिल रहा है, सेंटर में मिल रहा है या लेफ्ट राइट, वहीं करके इसको छोड़ दीजिएगा। इसके बाद आप लोगों को बैक आ जाना है। बैक आ जाएंगे आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में। अब यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, आपको हल्का सा नीचे आना है, साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से ऑप्शन मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना है। साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप देखिएगा नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है ऑडियो बूस्टर नाम से। ये आपके फ़ोन में ऑप्शन बंद रहता है तो आपके फ़ोन में सिर्फ 100% वॉल्यूम होता है। ये वॉल्यूम 100% होता है। ऑडियो बूस्टर को ऑन कर देंगे आपके फ़ोन में 200% तक वॉल्यूम हो जाता है। तो यह ऑप्शन को आपको अपने फ़ोन में ऑन कर देना है।